अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल दी होंडा सेंटर। देखने और सुनने वाले तमाम व्यूज़ को खुशामदीद कहता हूँ। आज की हमारी जो वीडियो है वो इस टॉपिक पे है कि बहुत से भाइयों ने सवाल किया है कि सर हम जब भी टोयोटा की गाड़ी कोई भी स्कैन करते हैं तो कई बार हमारी गाड़ी जो है वो स्कैनर नहीं उठाती, तो इसका रीज़न क्या होता है। ठीक है। और दूसरा जो फॉल्ट था वो ये था कि जो इग्निटर का कोड आता है 1 2 3 4, ये क्यों आता है। इग्निटर मीन्स कि कॉइल के कनेक्शन का कोड आ जाता है, बाज़-औक़ात वायरिंग में इशू होता है, बाज़-औक़ात कॉइल्स का इशू होता है, बाज़-औक़ात प्लग शॉर्ट होते हैं। जो टोयोटा की गाड़ियाँ हैं GLI वगैरह, तो वो प्रॉब्लम्स करती हैं। जैसे कि आपको नज़र आ रहा है अभी स्कैनर मैं गाड़ी में लगा रहा हूँ, तो मैं आपको बताऊंगा कि गाड़ी स्कैन क्यों नहीं होती, मतलब स्कैनर 100 पे जाके वो कैनवास का जो कोड आ जाता है वो क्यों देता है। तो उसका भी मैं आपको पहले क्लियर कर देता हूँ। आप वीडियो पे फोकस रखें, आपको नज़र आ जाएगा कि गाड़ी जो है वो स्कैन क्यों नहीं हो रही। और सेकेंडली मैं आपको बता दूं, जो कॉइल्स का इशू आता है वो भी आगे जाके मैं वीडियो में आपको दिखा देता हूँ प्रैक्टिकल करके कि भाई जो कॉइल्स का कोड आता है वो किस वजह से आता है और गाड़ी बंद क्यों हो जाती है। जब भी कॉइल्स का कोड आएगा, इग्निटर का कोड आएगा, चाहे एक कॉइल का है या सेकंड का है या चारों का है, किसी एक कॉइल का भी कोड आएगा तो गाड़ी बंद हो जाएगी। ठीक है। तो पहले मैं आपको बता दूं, आपको देख सकते हैं कि ये कैन बस के कोड आ गए हैं। ठीक है। गाड़ी स्कैन नहीं हुई, इसने एरर दे दिया। तो इसके लिए आपको चाहिए होगा कि जो आपका ग्रिप लगा हुआ है स्कैनर वाला, जहाँ पे आप अपना स्कैनर लगाते हैं, उस ग्रिप को खोल के उसको वॉश कर लें क्लीनर के साथ या WD-40 मार के उसको ब्रश से साफ़ कर लें और उसके बाद उसको स्कैन करें, हो जाएगी। अगर उसके बाद भी स्कैन नहीं होती तो उस ग्रिप को बाहर निकाल के आपने जो स्कैनर लगाना है उस डिवाइस को थोड़ा सा आगे दबा के पीछे वाली उसकी जो वायर्स हैं उसको आगे की तरफ दिखेलें और स्कैन करें तो गाड़ी स्कैन हो जाएगी। लेकिन अगर आपकी डिवाइस जो है वो फिर भी स्कैन नहीं हो रही, तो आपने कंप्यूटर के मैन ग्रिप खोलने हैं, उनको वॉश करना है और दोबारा लगा देना है, आपकी गाड़ी स्कैन हो जाएगी। अब चलते हैं इग्निटर के कोड पे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आप फ्यूज़ बक्से की वो जो वायरिंग है, जो चाबी स्विच का करंट आता है उसको चेक कर लें, वहाँ पे कोई रिले तो नहीं लगी हुई। जैसा कि इसमें रिले लगी हुई है चाबी स्विच के करंट की, तो मैंने गाड़ी में से रिले निकाल दी है। एंड सेकेंडली अगर आप चेक कर लें ग्रिप की कोई वायर जो है वो आपस में टच तो नहीं हो रही, कोई वायर शॉर्ट तो नहीं हो रही। थर्ड नंबर पे आप क्रेंक सेंसर की वायरिंग को चेक कर लें कि वो जो है वो शॉर्ट तो नहीं हो रही। बॉडी के साथ इसका एक जाल बुना हुआ आता है, वो आपकी रेड जो इग्निशन की वायर है उसके साथ तो टच नहीं कर रही। फोर्थ नंबर पे आपने कॉइल चेक करनी है और फिफ्थ नंबर पे आपने प्लग्स चेक करने हैं। आपकी गाड़ी जो है वो इग्निटर का कोड छोड़ देगी। ठीक है। ये मेरी छोटी सी वीडियो थी। आप लोगों को इसमें मैंने 2 प्रॉब्लम्स थी जो आपसे क्लियर किए हैं। आई होप सो आपको वीडियो पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को शेयर करना मत भूलें। अल्लाह हाफ़िज़।